तो मैं स्टार्ट करने से पहले बताया जो 14400F है ना, उसकी प्राइसिंग जो है काफी ज्यादा बढ़ रही है। मतलब अगर आप लेने जाते हो ना तो आपको 17 से 17,500 के अराउंड में कॉस्ट करेगा। देखो अगर इस प्राइस पे हमें इसके साथ पीसी बिल्ड करना है तो काफी चीजों का ध्यान रखना होगा। और क्या हमें इसकी जगह पे बेटर सीपीयू मिल सकता है या फिर यही सही है अगर आप 1 लाख तक का भी पीसी बिल्ड करने जा रहे हो? तो ये सारे डाउट्स क्लियर कर देता हूँ मैं। तुम जाके फटाफट से लाइक और सब्सक्राइब कर लो, जल्दी कर लो फटाफट, आलस नहीं चाहिए, जल्दी जल्दी प्लीज प्लीज फटाफट जल्दी जल्दी। चलो वेट कर रहा हूँ मैं, जल्दी कर लो। कर लिया होगा, चलो तुम बढ़िया। तो देखो यहाँ पे ना मतलब बिल्ड की बात शुरू करने से पहले ये बात कर लेते हैं कि अगर 14400F के प्राइसिंग के अराउंड में आपको यहाँ पे कौन सा जो सीपीयू है अगर आप उसके साथ बिल्ड करोगे तो यहाँ पे बेटर रहने वाला है। तो यहाँ पे ऑप्शंस लाइक 9600X आ जाता है Ryzen 5। अब मैं यहाँ पे इसको बेटर क्यों कह रहा हूँ, क्यों? तो यहाँ पे देखो 9000 सीरीज है, AM5 सॉकेट पे लगता है, तो कहीं ना कहीं ये फ्यूचर प्रूफ भी है। मतलब बाद में अगर आप चाहोगे ना कि भाई थोड़ा लेटेस्ट उसके साथ अपग्रेड करना तो आप यहाँ पे अपग्रेड कर सकते हो। एंड उसके साथ साथ ना अगर आप थोड़ा सा मतलब अगर अपना बजट बढ़ा रहे हो तो आपको यहाँ पे परफॉर्मेंस बूस्ट भी अच्छा खासा मिल जाता है 9600X के साथ। इन शॉर्ट अगर मैं बात करूं तो 9600X यहाँ पे 14400F से अच्छा खासा बेटर है। चाहे हम यहाँ पे परफॉर्मेंस की बात करें, हम फ्यूचर प्रूफ की बात करें, तो यहाँ पे 14400F की पे वापसी आ जाते हैं। ठीक है, अगर आप 14400F से बिल्ड कर रहे हो ना तो सबसे पहले बात कर लेते हैं कि आप मदरबोर्ड यहाँ पे कौन सा चूज कर सकते हो। देखो मेनली जो लोग है ना यहाँ पे जो ले रहे हैं आज के टाइम पे वो B760M के साथ जाते हैं, जो कि ठीक है इसके लिए। अगर आपको बात के लिए ज्यादा सोचनी है कि भाई मैं उसी 14 जनरेशन के अंदर ही थोड़ा ज्यादा अपग्रेड कर लूं तो Z सीरीज के साथ भी जा सकते हो वैसे आप, बट देखो फिर बजट देखना पड़ेगा फिर। तो मदरबोर्ड्स के ऑप्शन जैसे कि मैं बता दूं B760M में MSI की तरफ से आने वाला MSI Pro B760ME DDR5 सपोर्ट के साथ आपको ये मिलता है। या फिर आप देखो ना B760M बॉम्बर वाईफाई भी ले सकते हो यहाँ पे। और यहाँ पे देखो MSI की तरफ से गेमिंग प्लस वाईफाई का भी ऑप्शन मिल जाता है, वो भी आप देख सकते हो। तो यहाँ पे और ऑप्शन डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा। देखो जो यहाँ पे B760M है ना, वो अगर आप चूज करते हो तो ये स्वीट स्पॉट कह सकते हो आप कि आप ना एक बजट में बिल्ड कर सकते हो, इसके साथ सही रह सकता है, वो दिक्कत नहीं आती। Z सीरीज मैंने इसलिए बोला कि अगर आप फ्यूचर प्रूफ बना रहे हो, बजट की थोड़ी बहुत टेंशन कम है तो कर सकते हो ऐसे। और मैं यहाँ पर यही आपको रिकमेंड करूंगा कि आप DDR5 के साथ ही बिल्ड करो। DDR4 के टाइम मतलब दोनों में ना मेन बात ना प्राइस डिफरेंस जो है ना उतना नहीं है, तो इसलिए आप DDR5 को भी ही जा सकते हो। अब देखो यहाँ पर जो है ना मदरबोर्ड चूज हो गया। अब यहाँ पे बारी आती है रैम की। देखो अगर ना आप यहाँ पे 32GB के साथ जा सकते हो, मतलब 16 के 2 स्टिक्स, तो आप वो भी ले सकते हो। बट लेकिन अगर आपका यहाँ पे थोड़ा बजट कम है हल्का सा, तो 16GB के साथ अभी कंटिन्यू कर सकते हो, बाद में जाकर चाहो तो आप अपग्रेड भी कर सकते हो। तो अगर रैम की यहाँ पे बात करें तो रैम आप यहाँ पे चूज कर सकते हो T-Force 16GB की। देखो यहाँ पे फन स्टिक यूज कर सकते हो अगर आपको मतलब बाद में जाके अपग्रेड करना है। तो ये 6000 मेगाहर्ट्ज के साथ आती है और एक बढ़िया चीज कह सकते हो आप इसको। बाकी एसर की तरफ का ऑप्शन मैं आपको स्क्रीन पे शो कर देता हूँ। एसर HC200 में ना आपको देखो 32GB है, 16 की 2 स्टिक्स आपको मिल जाती है, ये आप इसलिए चूज कर सकते हो। तो जो इस स्पीड की बात करें तो 6000 MT/s की स्पीड आपको यहाँ पे इस पे भी मिल जाती है। और यहाँ पर एसर प्रेडेटर वेस्टा भाई ये भी चूज कर सकते हो, स्क्रीन पे मैं शो कर दूंगा। ये 8GB है और आपको देखो भाई सिंगल मतलब कहने मतलब 16 की 2 स्टिक्स आपको मिल जाते हैं। टोटल आपकी 32GB रैम हो गई। और स्पीड की बात करें तो स्पीड रहेगी 6000 मेगाहर्ट्ज की स्पीड। तो देखो इसमें से ना जो मैंने आपको मदरबोर्ड्स के ऑप्शन बताए, रैम के ऑप्शन बताए, इनमें से आप चूज कर सकते हो आराम से। और मैं डिस्क्रिप्शन में भी सारी चीजों का लिंक वगैरह दे दूंगा जो भी मैं यहाँ पे बात कर रहा हूँ पूरी वीडियो में। तो अब यहाँ पे मदरबोर्ड हो गया, रैम भी हो गई। अब यहाँ पे बात करते हैं स्टोरेज की। स्टोरेज यहाँ पे अगर आपको लेनी है ना तो यहाँ पे देखो यार मैं 1TB रिकमेंड करूंगा, Gen 4 SSD के साथ आप जा सकते हो। कुछ यहाँ पे एग्जांपल्स जैसे कि मैं दे देता हूँ आपको। यहाँ पे आप वेस्टर्न डिजिटल ब्लैक SN 7100 ले सकते हो या फिर किंगस्टन NV3 भी ले सकते हो। देखो यहाँ पर ना काफी सारे और ऑप्शन आ जाते हैं, सारे यहाँ पे कवर करने चले तो वीडियो काफी ज्यादा बड़ी हो जाएगी। बाकी देखो मैं डिस्क्रिप्शन में सबका लिंक दे दूंगा, एक्स्ट्रा दे दूंगा ताकि और भी ज्यादा ऑप्शंस मिल जाए आपको। तो देखो यहाँ पर ना हमारा प्रोसेसर, मदरबोर्ड, रैम और स्टोरेज भी सिलेक्ट हो चुकी है। यहाँ ये सारा कुछ डन हो चुका है। सो मेन यहाँ पे काफी लोग इस चीज का वेट कर रहे होंगे कि यार देखो ग्राफिक्स कार्ड कौन सा चूज करना है यहाँ पे। तो ग्राफिक्स कार्ड के ऑप्शन बताते हैं कौन कौन से आप यहाँ इसमें लगा सकते हो। तो देखो यहाँ पर अगर आप इसको पेयर कर सकते हो इजीली इन ग्राफिक्स कार्ड के साथ 4060 Ti, 4070 और मतलब इन सारे ग्राफिक्स कार्ड आप पेयर कर सकते हो। बट लेकिन देखो यार 40 सीरीज स्टॉक में अब जल्दी नहीं मिल रही है, तो 50 सीरीज की बात कर लेते हैं। तो यहाँ पे ना आप 5060 Ti ले सकते हो। तो आप यहाँ पे गेमिंग के लिए लेना चाह रहे हो ना, ठीक है, और गेमिंग में साइबरपंक वगैरह गेम्स भी खेलते हो और तो यार उसके लिए ना यहाँ पे आप 5080 तक भी पेयर कर सकते हो। यहाँ पे देखो अब यहाँ पे ऑलमोस्ट सारा कुछ सिलेक्ट हो चुका है भाई। CPU हो गया भाई और साथ साथ में मदरबोर्ड हो गया, स्टोरेज भी हो गई, रैम भी हो गई, सब कुछ हो चुका है। तो अब लास्ट जो चीज बचती है ना, मेन चीज की बात कर रहे हैं, कैमरा वैमरेट की अलग चीज डिस्क्रिप्शन लिंक दे दूंगा उसका, तो मैं
ठीक है। मेन यहाँ पे बची है हमारी पावर सप्लाई, आप कौन सी चूज कर सकते हो यहाँ पे। तो पावर सप्लाई यहाँ पे कूलर मास्टर की आप चूज कर सकते हो। और यहाँ पे बात करें MSI मैक एंड काफी सारे और भी ऑप्शंस मिल जाएंगे आपको यहाँ पे। बट लेकिन आई रिकमेंड कि भाई आप एक अच्छी ब्रांड की PSU लेना, मतलब एक चीप ब्रांड्स होते हैं ना उसकी मत लेना, बिल्कुल रिकमेंडेड नहीं है। आपकी जो पूरा PC है ना उसको वो पावर देनी है उसने, और बाद में लॉन्ग टर्म में आपको बहुत दिक्कत दे सकता है और बाद में जाके मूड भी खराब हो जाएगा फिर आपका। इससे बढ़िया एक ही बारी में एक अच्छे ब्रांड की पावर सप्लाई लेना, जो मैंने रिकमेंड करा है यहाँ पे। मतलब जैसे कि आप कूलर मास्टर, MSI मैग वगैरह के साथ जा सकते हो, और अपना साथ साथ उसके साथ जा सकते हो अपना जैसे कॉर्सेयर हो गया, ये सारे मतलब एक अच्छे ब्रांड्स है और अच्छी पावर सप्लाई है इनकी, ये आप चूज कर सकते हो। सो फाइनली यहाँ पे सारे कंपोनेंट्स मैंने आपको बता दिए कैसे कैसे क्या क्या चूज करना है। एंड ऑल्सो देखो यार, बेटर ऑप्शन की मैं बात करूँ ना तो बेटर ऑप्शन जैसे मैंने बताया 9600X है, ठीक है। अगर इसे बिल्ड करोगे तो बाद में फ्यूचर प्रूफ भी रहेगा, परफॉर्मेंस ज़्यादा मिलेगी और कहीं ना कहीं बढ़िया रहता है एज कम्पेयर टू 14400F आज के टाइम पे। और पता है क्या, एक और बड़ी तगड़ी चीज़ मैं बताता हूँ आपके लिए, बड़ी जेन्युइन थी, ठीक है। देखो सारे का लिंक मैंने बता दिया, डिस्क्रिप्शन मिल जाएगा। और प्लस में ना जो 14400F है उसके साथ की कोड, मतलब एक आपको सारे स्पेक्स वगैरह, और प्लस में 9600X के साथ दोनों डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। बड़े आप बहुत हेल्प करेगी बिल्ड करने में, जाके चेकआउट कर सकते हो, ठीक है। और चाहो तो वहां से जाके बाय भी कर सकते हो डायरेक्टली सेम कोड। बाकी आज के वीडियो पसंद आए तो लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब ऐसे कंटेंट देखने के लिए। हम मिलते हैं एक ऐसी ही एक और बढ़िया सी वीडियो के साथ, तब तक के लिए जैसे कि मैंने बताया लाइक सब्सक्राइब करो, ठीक है। अब बाय बाय।